तो इस लिस्ट के 5वें नंबर पर ऊषा ब्लोम डैफोडिल सीलिंग फैन है। इसमें लगा हुआ पावरफुल मोटर 380 आरपीएम की स्पीड से चलता है, जो अन्य पंखे की तुलना में फास्ट है। यह एक डस्ट प्रूफ फैन है, मतलब जहां एक पंखे को साल में 4 बार क्लीन करना पड़ता है, वहीं इसको केवल 1 से 2 बार ही क्लीन करना पड़ेगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें कि यदि आप कोई भी सीलिंग फैन खरीदना चाहते हैं तो मैंने आपकी सुविधा के लिए इनके बेस्ट बाय लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए हैं।